हेलो गाइस, तो आप सभी को पता है यार, जो इंडियन ट्रैक्टर गेम है उसमें जो न्यू अपडेट आ चुका है यार। तो न्यू अपडेट जानने के लिए यार मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए ताकि मैं आपको न्यू अपडेट के बारे में बता सकूं। तो यार न्यू अपडेट बहुत पहले आ चुका था और मैंने काफ़ी सारी वीडियो भी डाली है इसमें। तो यार आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे। ऑप्शन मिलने के बाद आपको यहाँ पर कुछ लकीरें हैं जिनको ऊपर नीचे करना है। इसमें आपका ट्रैक्टर बहुत ही ज़्यादा अच्छा मॉडिफाइड हो जाएगा, जैसे आपके मन की इच्छा हो वैसा आ जाएगा। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और मेरे चैनल में बने रहेगा, मैंने अभी वीडियो डाली।